तो गाइस आज ना अपने पैरोट को ना मैं इसे लाइफ बॉय शैम्पू के साथ हिलाऊंगा इसको ना लाइफ बॉय के साथ हिलाना है ताकि बड़े बड़े इसके ना लंबे लंबे बाल हो जाए, लड़कियों की तरह इसके पफ बन जाए। ठीक है, देखना भी क्या करते हैं उसके साथ। सबसे तो पहले तो इसको ना थोड़ा सा डालते हैं पानी। नहीं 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 नहीं, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। स्टॉप कर दो, स्टॉप।